हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एनडीए के इम्पोर्टेंट्स अपडेट के बारे में। ब्रेकिंग न्यूज़ है दोस्तों आप सभी के लिए। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपसे 3 महत्वपूर्ण टाइपिंग टेस्ट डेट के बारे में, जिसमें पहले है आपकी जेएनयू स्किल टेस्ट की डेट जूनियर असिस्टेंट और असिस्टेंट पोस्ट के लिए आउट हो चुकी है, और सेकेंड है इग्नू स्किल टेस्ट जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट के लिए, और तीसरा है दोस्तों आपका एआईसीटी स्किल टेस्ट की भी एलडीसी और डीईओ पोस्ट के लिए टाइपिंग डेट आपकी आउट हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम इन तीनों ही टाइपिंग टेस्ट डेट्स के बारे में जानकारी देंगे कि कब आपकी टाइपिंग होने वाली है। तो शुरू करते हैं आज का एक महत्वपूर्ण वीडियो। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये मैंने एनटीए का जेएनयू पोस्ट के लिए आपका नोटिस ओपन कर लिया है, जिस पर लिखा है 6/9/2023 आज ही की डेट है। यहाँ लिखा है रिक्रूटमेंट ऑफ असिस्टेंट एंड जूनियर असिस्टेंट इन जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। इसका सब्जेक्ट पढ़ लीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर लिखा है टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट फॉर असिस्टेंट एंड जूनियर असिस्टेंट इन जेएनयू, यानी जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए और असिस्टेंट पोस्ट के लिए आपकी टाइपिंग टेस्ट की डेट जारी कर दी गई है। इसमें पहले पॉइंट पर यदि हम बात करें तो पहला पॉइंट दोस्तों आपके सामने पहला पॉइंट पढ़ेंगे दोस्तों हम। यहाँ लिखा है द कैंडिडेट्स हु अप्लाइड फॉर द ऑनलाइन पोस्ट असिस्टेंट एंड जूनियर असिस्टेंट इन जेएनयू एग्ज़ाम। यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं कि इसका जो एग्ज़ाम हुआ था वो 26 अप्रैल, 4, 29 एंड 2 जून को हुआ था, और इसका जो रिटन टेस्ट का एग्ज़ाम रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था दोस्तों वो 10 अगस्त को डिक्लेयर कर दिया गया था। तो आपकी जो टाइपिंग की डेट है दोस्तों वो है आपकी पहले असिस्टेंट, सेकंड जूनियर असिस्टेंट, इन दोनों ही पोस्ट का सेम डे एग्ज़ाम है 18 और 19 सितंबर 2023 में। नीचे आते हैं, यानी आप डेट ध्यान से कर लीजिएगा। नीचे आए हैं द कैंडिडेट्स में प्लीज़ नोट द इंफॉर्मेशन अबाउट द सिटी सेंटर टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट एंड जेएनयू विल बी डिस्प्ले इन द वेबसाइट। इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना है एंड बाद में भी आपको बताया जाएगा, और इसका जो खास बात है वो आपको एक ईमेल भी दिया जाएगा। ये थी दोस्तों एनटीए जेएनयू पोस्ट के लिए जानकारी। अब हम दूसरी पोस्ट के लिए जानकारी आपको देंगे। यदि आपने इसमें से भी पोस्ट भरी है तो ये भी आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। यहाँ पर लिखा है, ये भी दोस्तों एनडीए इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी के लिए है। इग्नू पब्लिक नोटिस जारी हुआ है 6/9/2023 को। इसका भी सब्जेक्ट यही है, शेड्यूल ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट फॉर द इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी फॉर जूनियर असिस्टेंट कम टाइपिस्ट। इग्नू जेएटी के लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट भी आउट हो चुकी है, और जिसमें इन्होंने बताया कि इसका जो सीबीटी रिजल्ट था वो 31 तारीख को दे दिया गया था, यानी 6 दिन में ही आपकी टाइपिंग की डेट आ चुकी है। तो इससे बढ़िया बात क्या होगी। ये इसका जो टाइपिंग डेट है दोस्तों ये भी आपकी 18 और 19 नवंबर रहने वाली है, 18 और 19 सितंबर रहने वाली है। वही बात यहाँ पर लिखी है दोस्तों कि आपको ईमेल पर भी इसका जो सिटी इंटीमेशन वगैरह है वो आपको भेज दिया जाएगा। नॉर्मली 4 दिन पहले ही आप देख सकते हैं कि आपका सेंटर कहाँ गया है। नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन है दोस्तों वो है हमारी एआईसीटी से संबंधित। ये नोटिस भी आज ही आया है, ये तीनों नोटिस आज ही आए हैं। यहाँ पर रिजल्ट के बारे में बताया गया है कि ये 25 अगस्त को डिक्लेयर करा गया था। एनटीए एआईसीटी के लिए इसकी जो पोस्ट है एआईसीटी में लोअर डिवीज़न क्लर्क और डेटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड 3, इसकी भी एग्ज़ाम डेट 18 से 19 सितंबर रखी गई है, और जो आपका ईमेल भेजा जाएगा उस पर आप चेक कर सकते हैं अपना सिटी इंटीमेशन उसके थ्रू, और वेबसाइट का लिंक बाद में दिया जाएगा जब इसकी दोस्तों एग्ज़ाम डेट आ जाएगी। मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, एग्ज़ाम डेट नहीं सिटी इंटीमेशन लिंक आ जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। काफ़ी दिनों बाद मैंने ये वीडियो बनाया है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।